मेटालिफेरस माइन रेगुलेशन 1961 के रेगुलेशन 169 के क्लास बी के अंतर्गत माइन के ब्लास्टर के द्वारा अपनी शिफ्ट के अंत में या अपनी शिफ्ट के आखिरी में भरी जाने वाली रिपोर्ट का क्या फॉर्मेट होगा, कौन कौन सी बातें उसमें डीजीएमएस ने अनिवार्य की हैं उसमें भरने के लिए, उसमें बताने के लिए, उसमें डिक्लेयर करने के लिए, उसमें सर्टिफाई करने के लिए। ये सारी बातें हम आज देखते हैं हमारे अपने यूट्यूब चैनल माइनिंग क्लासरूम विद तुलसीदास विश्वकर्मा के आज के वीडियो में। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो फॉर्मेट होगा ये बाउंड पेज बुक में ये फॉर्मेट रहता है। उसमें सबसे पहला पॉइंट क्या रहेगा, नेम ऑफ द माइन। माइन का नाम क्या है, ओनर ऑफ द माइन, ओनर का नाम क्या है। अंडर मेटालिफेरस माइंस रेगुलेशन 1961 रेगुलेशन 169 क्लास बी के अंतर्गत ये फॉर्मेट बनाया गया है। नेम ऑफ ब्लास्टर, ब्लास्टर का नाम क्या है। सेक्शन या डिस्ट्रिक्ट, किस डिस्ट्रिक्ट या किस सेक्शन के लिए बारूद इशू किया जा रहा है या उस सेक्शन को कहाँ, उस ब्लास्टर को कहाँ पर अपॉइंट किया गया था, किस कार्य के लिए, किस जगह पर। शिफ्ट, रिले, कौन सी शिफ्ट थी, 8 से 4 थी या 6 से 2 थी या फर्स्ट शिफ्ट थी, सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट थी। और उसका रिले, अगर किसी माइन में रिले भी शिफ्ट के नाम से शिफ्टों को रखा जाता है तो उस रिले का नाम। डेट, शिफ्ट में क्या रहेगा, उसका नाम, टाइम ड्यूरेशन रहेगा शिफ्ट में। अच्छा, उसके बाद आता है एक्सप्लोसिव डेटोनेटर, फ्यूज, नॉन एल वगैरह जो भी उसको इशू किए गए हों, और यूज्ड और रिटर्न। डेटोनेटर और फ्यूज और कितने दिए गए उसको, एक्सप्लोसिव के कार्टेज कितने दिए गए, कार्टेज का वेट कितना था एक एक कार्टेज का, वो सब इसमें लिखा जाएगा। ओके। और उसके बाद उसने 8 घंटे के अंदर या 6 घंटे के अंदर जितनी उसकी शिफ्ट का ड्यूरेशन था उसमें कितना उसने यूज़ किया, उसके बाद उसने शिफ्ट के आखिरी में कितना वापस कर दिया, कितना डिटोनेटर, कितना एक्सप्लोसिव। अब आइए नीचे, रिकॉर्ड ऑफ ब्लास्टिंग। ब्लास्टिंग का रिकॉर्ड, कहाँ कहाँ उसने डिटोनेटर और कहाँ कहाँ पे एक्सप्लोसिव कितना कितना यूज़ किया, ये रहेगा। प्लेस या फेसेस या प्लेस ऑफ फायरिंग, 1 2 3 4। नंबर ऑफ होल चार्ज, कितने होल चार्ज किए, कितने डेटोनेटर कंज्यूम हुए, एक्सप्लोसिव कितना कंज्यूम हुआ, टोटल डेटोनेटर कितने कंज्यूम हुए एक राउंड में, पहले राउंड में, फिर टोटल एक्सप्लोसिव कितना कंज्यूम हुआ पहले राउंड में, फिर टोटल डेटोनेटर कितने बचे पहले राउंड के बाद, फिर टोटल एक्सप्लोसिव कितना बचा पहले राउंड के बाद। अब दूसरा राउंड, फिर वही फेस का नाम, नंबर ऑफ होल कितने चार्ज किए, डिटोनेटर फिर कितने कंज्यूम हुए, एक्सप्लोसिव कितना कंज्यूम हुआ। ध्यान दीजिए, टोटल डिटोनेटर कितने कंज्यूम हुए, ये पहला और दूसरा का मिलाकर यहाँ पर, मतलब पहले में 20 हुए और दूसरे में 16 हुए तो कितना हो गया 36, यहाँ पर 36 आएगा। फिर एक्सप्लोसिव यहाँ मान लो 40 कार्टेज आपके लगे और इस दूसरे में 35-36 लगे तो सब मिला के आपको 76 कार्टेज यहाँ पे टोटल लिखेंगे आप। इसी प्रकार से ये प्रोग्रेसिव रहेगा रिकॉर्ड, इसका बार बार बढ़ता जाएगा। फिर टोटल कितने डेटोनेटर बचे शिफ्ट के आखिरी में, हर राउंड के बाद ये डेटोनेटर टोटल यहाँ से नीचे लिखा जाएगा। इसी प्रकार से एक्सप्लोसिव भी लिखा जाएगा। अब आइए, ये हुआ रिकॉर्ड उसका, ब्लास्टिंग के डेटोनेटर और एक्सप्लोसिव कितना कंज्यूम हुआ उसका। अब देखते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ स्टेमिंग मटेरियल। स्टेमिंग मटेरियल सही जगह पर सही मात्रा में उपलब्ध है कि नहीं, ये भी लिखना है यहाँ पर। और ब्लास्टिंग इन फेसेस अप्रोचिंग ईच अदर विद इन 4.5 मीटर। अंडरग्राउंड माइन में अगर कोई 2 फेस आपस में 4.5 मीटर की दूरी के अंतर्गत आ गए हैं, अगर आपने वहाँ पर ब्लास्टिंग की है तो उसमें लिखिए यस या नो, और की है तो कौन से फेस का क्या नाम था फेस का, उसका नाम यहाँ लिखना। ओके।
अब आता है कंडीशन ऑब्लिक अवेलेबिलिटी ऑफ ब्लास्टिंग टूल्स या ऑपरेटर्स। ब्लास्टिंग का जो टूल्स हैं या ब्लास्टिंग का जो ऑपरेटर्स है एक्सप्लोडर, उसकी क्या कंडीशन है, उसकी क्या स्थिति है, अच्छा है, डिफेक्टिव है, ख़राब है, उसकी बैटरी लो है, जो भी उसकी कंडीशन हो उसमें आप यहाँ पे लिख दीजिए। ओके। मिसफायर इफ एनी, अगर आपके काम के दौरान आपको कहीं मिसफायर, ब्लास्टिंग के दौरान मिसफायर हो गया है तो यहाँ पे आप शो करिए, या आपको मिला है तो भी आप यहाँ लिखिए। पिछली पाली से आपको अगर मिसफायर मिलता है तो आप इसमें ज़रूर शो करिए। यहाँ पर एक्शन टेकन टू डील विथ मिसफायर, मिसफायर को डील करने के लिए आपने क्या एक्शन ली, ये आप यहाँ पर लिखिए ज़रूर। इसको फेंस कर दिया है कि इसको डील करके उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है, जो भी आपने किया है, या उसको रीब्लास्ट किया है, जो भी जो तरीके हैं मिसफायर को डील करने के, वो इसमें आप लिखिए। ब्लोन आउट शॉट्स इफ एनी, आपका इस होल से बारूद निकल के भाग गया है या शॉट्स ब्लोन आउट हो गए हैं तो कितने हो गए हैं वो यहाँ पे लिखिए। चार्ज गिवन टू श्री, शिफ्ट के आखिरी में आपने किसको चार्ज दिया, उनका नाम क्या है, श्री सो एंड सो, कितने बजे, 8 टाइम एंड ऑन डेट, किस डेट को आपने उनको चार्ज दिया है, कितने बजे और किसको दिया, उनके अपने सिग्नेचर और नाम। अच्छा, फॉर केस इन विच द पर्सन मेकिंग द एग्जामिनेशन इज अनेबल टू राइट अंडर रेगुलेशन 188, अगर कोई व्यक्ति अगर लिखना पढ़ना नहीं जानता है तो उस कंडीशन में क्या करेंगे कि उस कंडीशन में ये यहाँ पर उसका थंब का मार्क लिया जाएगा है, यहाँ पर ब्लास्टर का अंगूठा यहाँ पर रहेगा, थंब मार्क ऑफ श्री ब्लास्टर का नाम यहाँ पर रहेगा और उसका अंगूठा रहेगा। अच्छा, उसके बाद एक आदमी रहेगा जो हु मेक द रिपोर्ट आप श्री, ये उसका नाम भी रहेगा, जो आदमी रिपोर्ट बनाएगा उसका नाम सो एंड सो। उसके बाद ये लिखेगा आई अंडर साइन हेयर बाई सर्टिफाई दैट आई हैव रिटन द रिपोर्ट एज डायरेक्टेड बाई एंड इन द प्रेजेंस ऑफ श्री सो एंड सो। एक विटनेस भी रहेगा उसमें, किसकी विटनेस में मैंने रिपोर्ट लिखी, इस व्यक्ति ने रिपोर्ट लिखी इसकी प्रेजेंस में और उसको पढ़ के सुनाई, और पढ़ के सुनाने के बाद उसके अंगूठे का निशान यहाँ पर लेकर दिया, उस व्यक्ति का साइन, डेट और टाइम, रिपोर्ट लिखने वाले के, अनपढ़ व्यक्ति का जो रिपोर्ट लिखेगा उसके साइन और नाम, और उसकी गवाही में कौन था, उसके किसके सामने लिखी, उसके साइन, उसके सामने की, उसका नाम, सिग्नेचर, डेट, टाइम, और काउंटर साइन असिस्टेंट मैनेजर या मैनेजर के द्वारा अपॉइंट किया गया कोई भी अधिकारी, असिस्टेंट मैनेजर, अंडर मैनेजर, कोई भी व्यक्ति, उसके काउंटर साइन इसमें रहेंगे। तो ये हुई हमारे खान के ब्लास्टर की रिपोर्ट। उसमें क्या क्या बातें उसको मेंशन करना है, क्या क्या लिखना है, ये सारी बातें आज के वीडियो में हमने देखी। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, एडवाइस, कमेंट जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।